एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली हालुकार शीत हो पारे एवं कलबल कर घन कुहुड़ी 9 तारिख जाए राज्य में 3 जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर कुहुड़ी पाणीपाग केन्द्र। तेज जहाँ जमापड़ी आगामी दिन में अधिक मात्रा ठंडा रही केउ सब 3 जिले में अधिक मात्रा ठंडा रही केउ 3 जिला वार्निंग जारी कर आंचलिक जलवायु केन्द्र तामें वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। तेज लेट नक चलतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली बढ़ तापमात्रा कम शीत आसंता 4 दिन मध्य 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि पाइब। उपकूल समेत अभ्यंतरीण ओडिशा रे तापमात्रा वृद्धि पाइब बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। वर्तमान उपकूल ओडिशा रे स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा अधिक रहितला बेले अभ्यंतरीण ओडिशा रे गोटे दुईटी स्थान रे स्वाभाविक ठारू 1 ରୁ 2 डिग्री तापमात्रा कम रहिछि। तेबे हालुकार शीत हेबा नै एहा सह घन कुहुड़ी हेबार रही एवं राज्यवासी कलबल कर जमापड़ी 9 तारिख पर्यंत घन कुहुड़ी नहीं 3टी जिला को अलर्ट जारी कर जलवायु केन्द्र। विशेषकर सुंदरगढ़, कंधमाल एवं कोरापुट रे घन कुहुड़ी होबार अनुभूत रही। आज भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, केन्दुझर, संबलपुर, झारसुगुड़ा, बलांगीर, गंजाम एवं कलाहांडी रे हालुकार मध्यम धৰণৰ कुहुड़ी नहीं सतर्कता जारी कर संबलपुर, झारसुगुड़ा, बलांगीर, गंजाम एवं कलाहांडी जिले में हालुकार मध्यम धৰণৰ कुहुड़ी हेबा नहीं सतर्कता जारी कर सेपटे गत 24 घंटा मध्य पहाड़िया अंचल भाव में दारिंगबाड़ी सर्वनिम्न 8.5 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होता बेले सिमिलीगुड़ा 9.6 डिग्री, फुलबाणी 10 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होती। ट्विन सिटी कटक एवं भुवनेश्वर 14.5 डिग्री लेखाएं तापमात्रा रेकर्ड होती। राउरकेला अति घन कुहुड़ी सदृश्यमान होता बेले कोरापुट, फुलबाणी एवं चांदबाली रे घन कुहुड़ी सदृश्यमान होती। सेपटे घन कुहुड़ी को नहीं सतर्कता जारी कर बेले संपृक्त जिलार जिलापाल मान चिठी लिखा जाइए। एसआरसी पक्षर आवश्यक पदक्षेप ग्रहण करने सह लोकों को सचेतन कराइबाकू निर्देश दी जाइए। विशेषकर राति 2टा ରୁ सकाळ 10टा पर्यंत रास्ताघाट में दुर्घटना प्रवण स्थान में नजर रखा परिवहन विभाग को निर्देश दी जाइए। तेज आपने अलर्ट हूँ। तेज आपने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में कुहुड़ी एवं ठंडार परिमाण किभली रही वीडियो कमेंट बॉक्स में गोटे कमेंट कर निश्चय जनातु। तेज यह आज मुख्य खबर। जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छे प्रथम थर आम चैनल वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल पाइपर। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।